Hi friends, today's topic of discussion is oil filters. To clean the oil is the main function of oil filter. Filters are cleaning station used to arrest the unwanted materials or particles. The hydraulic oil is having the following contaminants like particles which are micron size, it may be metallic, fibrous or dirt. Or it may have chemical reaction products such as sludge, rubber chips or particles of seal, hoses which are carried by flowing oil. The effect of contaminants, if we do not use filter, then all this contaminant will go or flow everywhere with oil and will block or jam the moving parts. So filters are classified as full flow filter and proportional flow filter. Let us talk about full flow filter. So oil comes in through port A and passes through the filter and goes through port B. In this filter, all the flow passes through the filter, hence it is called as full flow filter. Now let us talk about proportional flow filter. In this type of filter, the main oil line passes through the venturi. As you can see over here, it is a venturi, which creates localized low pressure. As you can see over here, this is a round filter. Inside it is low pressure region and outside it is high pressure region. So because of that, there is a difference in pressure which is created across the filter elements. Hence proportionate or proportional quantity of oil passes through the filter element. Okay, so this was proportional flow filter. The filtration material may be used as felt, paper, fabric or wire mesh. This is the symbol of filter. Now regarding the location of the filter. So filter can be located at three suitable locations in the hydraulic circuit. The first one is return line filter. Okay, so this is the common location of the filter. The contaminants are removed only after the leaving the system. So the liquid or the oil goes in the system and then while returning the oil gets filtered. Okay, so here the contaminants are removed when the oil is leaving the system and going to the tank or the reservoir. Suction line filter. The filter is on the suction line of the pump. Hence the oil will be filtered before entering the pump. And the third one is pressure line filter. In this, the filter is located after the pump or on delivery side, okay, of a pump. So here we have seen full flow filter and proportional flow filter, the symbol of filter and the filter based on the location. Hope you like the video. We will again meet in the next video very soon. Till then, goodbye. सो आज हम कर रहे हैं ऑयल फिल्टर. ऑयल फिल्टर का जो मेन फंक्शन है वो है फिल्टरिंग. फिल्टर स्टेशन जो है वो क्या करता है, जो अनवांटेड मटेरियल्स या पार्टिकल्स को अरेस्ट करता है, मतलब रोक लेता है. सो हाइड्रोलिक ऑयल जो है उसके अंदर बहुत सारे कंटेमिनेंट होते हैं, जैसे कि कुछ पार्टिकल्स होते हैं जो माइक्रोन साइज के होते हैं, वो मेटेलिक भी हो सकते हैं, फाइब्रस हो सकते हैं, डर्ट हो सकता है, और केमिकल रिएक्शन के जो प्रोडक्ट्स हैं उसे कहते हैं स्लज, वो भी हो सकता है ऑयल के अंदर, या रबर चिप्स हो सकती है, या पार्टिकल्स जो सील के हैं, होसेस के हैं, जो ऑयल फ्लो हो रहा है उसके साथ जा रहा है. सो उसे हमें निकालना है, इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं फिल्टर. और कंटेमिनेंट्स अगर हो लिक्विड में तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है. जब लिक्विड में कंटेमिनेंट है तो वो ऑयल जहाँ जहाँ जा रहा है वहाँ वहाँ जाएगा, और पॉसिबल है कि जो मूविंग पार्ट्स है उसको ब्लॉक कर दे या जैम कर दे. फिल्टर जो है उसके क्लासिफिकेशन के बारे में अगर देखते हैं तो एक है फुल फ्लो फिल्टर और दूसरा है प्रोपोर्शनल फ्लो फिल्टर. जो फुल फ्लो फिल्टर है, ठीक है, उसमें ऑयल जो है पोर्ट ए से अंदर आता है और फिर फिल्टर एलिमेंट से पास होने के बाद पोर्ट बी से चला जाता है. यहाँ पे जो भी फ्लो अंदर आता है पूरा के पूरा फिल्टर होके बाहर की तरफ चला जाता है, इसलिए इसे कहते हैं फुल फ्लो फिल्टर. अब देखते हैं
प्रोपोर्शनल फ्लो फिल्टर, ये जो है यहाँ पे एक वेंचुरी यूज़ होता है, ठीक है, और वेंचुरी की वजह से लो प्रेशर और हाई प्रेशर एरिया या रीजन क्रिएट होता है। ये जो फिल्टर है वो राउंड है, तो अंदर क्रिएट हुआ है लो प्रेशर रीजन और बाहर क्रिएट हुआ है हाई प्रेशर रीजन, तो उससे क्या हो जाता है, प्रेशर में डिफरेंस हो जाता है, और जिसके वजह से प्रोपोर्शनल क्वांटिटी ऑफ ऑयल पासेस थ्रू द फिल्टर एलिमेंट। सो फुल फ्लो नहीं, प्रोपोर्शनल ओके फ्लो जो है ऑयल का वो जाता है फिल्टर एलिमेंट के थ्रू। अब रिगार्डिंग अगर बात करें फिल्ट्रेशन मटेरियल की, तो फेल्ट यूज़ होता है, पेपर यूज़ होता है, फैब्रिक यूज़ होता है, और वायर मैश या दूसरी चीज़ें भी यूज़ कर सकते हैं। ये फिल्टर का सिंबल है। फिर फिल्टर का डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन होता है, ठीक है, तो हमने यहाँ पे तीन लोकेशन की बात की है, एक रिटर्न लाइन फिल्टर, सक्शन लाइन फिल्टर और प्रेशर लाइन फिल्टर। जब रिटर्न लाइन फिल्टर की बात करें तो सिस्टम में ऑयल जाता है पंप के थ्रू, और जब वापस आते वक्त रिटर्न लाइन में ये फिल्टर होता है, तो कंटेमिनेंट्स जो हैं वो जब सिस्टम से जब लिक्विड बाहर जा रहा है और टैंक पे पहुंच रहा है, तभी जो कंटेमिनेंट है निकाले जाते हैं। दूसरा है सक्शन लाइन फिल्टर। ये जो फिल्टर है वो पंप से पहले, ठीक है, सो यहाँ पे सक्शन लाइन पे वो पहले कंटेमिनेंट्स को निकाल देता है, ताकि जो पंप के अंदर जा रहा है लिक्विड या ऑयल वो पहले से ही फिल्टर हो। और जो तीसरा टाइप है वो है प्रेशर लाइन फिल्टर। इसमें ऐसा होता है पंप के बाद फिल्टर लगाया जाता है या डिलीवरी साइट पे फिल्टर लगाया जाता है। तो ये था फिल्टर, जहाँ पे हमने उसके क्लासिफिकेशन की बात की, उसके सिंबल की बात की और उसके लोकेशन की बात की। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए गुड बाय।